हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारी यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हम तहे दिल से स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो पर हम सीखने वाले हैं फ्री रिसीवर पर अगर ऑडियो आउटपुट सेक्शन खराब हो जाए, अगर रिसीवर पर साउंड ना आए तो उसे कैसे रिपेयर किया जाता है। तो आइए आज की वीडियो पर हम सीखेंगे ऑडियो सेक्शन को कैसे रिपेयर किया जाता है। दोस्तों, तो सबसे पहले हम इस फ्री रिसीवर को आप सबों को हम चेक करके दिखाना चाहते हैं इस पर क्या प्रॉब्लम आई है। तो सबसे पहले हम रिसीवर पर हम पावर कनेक्ट करते हैं और सिग्नल वायर को भी हम इस जगह हम कनेक्ट करेंगे और इसे ट्राई करने के लिए हम बॉक्स की वायर को हम जोड़ेंगे। हेलो दोस्तों, हम बॉक्स की वायर को भी हम जोड़ चुके हैं। रिसीवर पर घरघराहट सी आवाज आती है और हमें इस फ्री रिसीवर पर कोई भी साउंड हमें शो नहीं होता है। दोस्तों, यही प्रॉब्लम है इस रिसीवर पर। तो आइए हम इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व करके आप सभी को हम दिखाना चाहते हैं। आज की वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। दोस्तों, ऐसे ही प्रॉब्लम आपकी फ्री रिसीवर पर भी हो सकती है। दोस्तों, इसीलिए इस वीडियो को स्किप मत करें। इस वीडियो को हो सके तो आप पूरा वॉच करें दोस्तों, जैसे कि इस प्रॉब्लम को आप अपने घर पर भी सॉल्व कर सकें। तो आइए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व करके आप सभी को हम लाइव प्रूफ्ड के साथ हम चेक करके दिखाने वाले हैं। तो सबसे पहले हम सिग्नल वायर को हम खोल देते हैं। तो हमें ऑडियो सेक्शन में जो है काम करने के लिए सबसे पहले इस वीडियो कार्ड को हमें बाहर निकालना है। दोस्तों, सबसे पहले हम फ्री रिसीवर का हम इस लगे हुए नट को हम खोलेंगे और उसके बाद इसको हम बाहर निकालते हैं। उसके बाद आगे की प्रोसेस भी हम स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। दोस्तों, वीडियो पर बने रहें। इस तरह से हम खोल के इस कार्ड को हम बाहर निकाल लेंगे। दोस्तों, इस तरह से, ताकि हमें काम करने में कोई कठिनाई ना हो। इसे हम अच्छी तरह से इस कार्ड पर हम काम कर सकें। जो कि हम इस तरह से इस कार्ड को हम वायर को निकाल के हम बाहर निकाल लें इस तरह से, जो कि अब ये निकल चुका है। अब हम इस आईसी को जो है आपको हम दिखाते हैं। ये आप सभी को हम अच्छी तरह से दिखाते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो जो कि ये है ऑडियो सेक्शन की आईसी है। इस आईसी से ही हमें दोनों एल और आर दोनों पॉइंट पर हमें साउंड इसी के जरिए हमें देखने को मिलता है। तो हमें सबसे पहले इस ऑडियो सेक्शन जो ये ऑडियो आईसी है, इस आईसी को हम पहले रिमूव करेंगे और इसकी जगह हम दूसरा लगा के देखते हैं। अगर ये प्रोसेस नहीं काम करे तो हमें ये मेन आईसी से हमें ऑडियो सेक्शन को निकालना है। तो आइए हम सबसे पहले इस आईसी को चेंज करते हैं। दोस्तों, आइए हम इस डीटीएच पर लगे इस आईसी को हम रिमूव करते हैं। दोस्तों, ऑडियो आईसी को हमें इस तरह से रिमूव कर लेना है। दोस्तों, हाँ, तो दोस्तों सेम प्रोसेस में हम उसी जगह हम दूसरी आईसी को हम लगाएंगे। दोस्तों, इस तरह से, जो कि हम पहले से ही इस आईसी को हम निकाल के रखे थे दूसरी किट से। इस तरह से हम अच्छी तरह से बिठा लेंगे और बुलवर की सहायता से हम इस तरह से अच्छी तरह से धीमी आंच पर हम इसे सेट करेंगे। इस तरह से हम, हाँ तो दोस्तों, इस डीटीएच कार्ड पर हम ऑडियो सेक्शन का जो आईसी रहता है दोस्तों, उस आईसी को हम अच्छी तरह से हम लगा चुके हैं। अब आइए हम इस कार्ड को चेक करते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप सबों को हम दिखाएं। दोस्तों,
ये छोटे से ऑडियो आईसी की वजह से जो है ये साउंड नहीं आ रहा था। अब हम इस छोटे सी आईसी को हम रिमूव करके दूसरा हम आईसी लगा के सेट कर चुके हैं दोस्तों। ये ऑडियो आईसी है दोस्तों। ये ऑडियो आईसी को हम रिमूव करके दूसरा हम इस कार्ड से हम चेंज करके लगा चुके हैं दोस्तों। तो इस कार्ड को हम सेम उसी प्रोसेस में हम सेट करते हैं। सेट करने के बाद हमें जो है बॉक्स लगा के फिर से हम चेक करके दिखाते हैं आप सभी को दोस्तों। तो दोस्तों आप सभी से हमारी छोटी सी गुजारिश है दोस्तों, अगर वीडियो आप सभी को अच्छा लगा हो तो अगर वीडियो आप सभी को हमारी अच्छा लगी हो दोस्तों तो अपने भाई को सब्सक्राइब और लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों। तो हाँ दोस्तों, इस तरह से फिर से हम एंटीना केबल को हम कनेक्ट कर लेंगे और ये लाइट सेक्शन को भी हम कनेक्ट करते हैं इस तरह से। लाइट कनेक्ट, ये ड्राइवर है पावर सप्लाई, इसे भी हम कनेक्ट करेंगे। और ये ऑडियो आउटपुट का जो है ऑडियो सेक्शन, ये बॉक्स के लिए, इसे भी हम सीरीज करते हैं दोस्तों। हाँ दोस्तों, इस तरह से हम सीरीज कर चुके हैं दोस्तों। अब हम रिसीवर पर हम लाइन दे करके टेस्ट करते हैं दोस्तों। रिसीवर पर तो लाइन आ चुका है दोस्तों। अब इस रिसीवर पर हम बॉक्स लगा के भी चेक करते हैं दोस्तों। इस तरह से आगे घरघराहट सी आवाज़ आ रही थी। अब ये पूरी तरह से क्लियर हो चुका है दोस्तों। ये छोटे सी आईसी, ये छोटा सा जो आईसी था दोस्तों, ये मेरा ओपन हो चुका था, जिसकी वजह से ये साउंड में प्रॉब्लम हमें दिखने को मिल रहा था। तो ये रिसीवर अब पूरी तरह से ठीक हो चुका है दोस्तों। तो अगर आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो दोस्तों तो कमेंट सेक्शन पर कमेंट करना मत भूलिएगा दोस्तों। इसी के साथ हम मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।